साथियों, आज मैं सो के उठी तो देखा मम्मी पापा ये कौन सा खेल खेल रहे थे। मैंने पापा से पूछा, अरे पापा आज आप कौन सा खेल खेल रहे हो? आज मम्मी के साथ तो बोले ये कोई खेल नहीं है, बस तुम्हारी मम्मी को उल्लू बना रहा हूँ। क्योंकि आज तुम्हारी मम्मी ने बोला मुझे शॉपिंग पे ले चलो, पर तुम तो जानती हो मैं फालतू पैसे में नहीं खर्च करता। तो मैंने मम्मी से कहा अगर तुम इस खेल में जीत जाती हो तो मैं तुमको शॉपिंग पर ले जाऊंगा। अब साथियों, देखना ये था कि मम्मी जीत पाती है या नहीं, पर उसको देखने से पहले रुक जा मेरे बच्चे, वीडियो ऊपर मत करना, जल्द ही तेरे घर में खुशियाँ आने वाली है। बस कमेंट में जय माता शेरावाली लिख देना।